दोस्तों, हमारी पृथ्वी कई सारे अजीब और गरीब रहस्यमय पक्षियों से भरी हुई है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं एक ऐसे पक्षी के बारे में बताने वाला हूँ जिसे 99% लोगों ने नहीं देखा होगा। इस पक्षी को ना तो ज्यादातर लोगों ने देखा होगा, ना इसके बारे में सुना होगा। यह पक्षी अपनी अजीब बनावट की वजह से जाना जाता है। दोस्तों, इस पक्षी के चोंच के नीचे रस्सी की तरह बाल होते हैं, जिसकी वजह से इसे बियरडेड बिलबर्ड यानी कि दाढ़ी वाले बेल बर्ड के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह कहाँ पाया जाता है यह जानने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर आप भी हमारे देश के राष्ट्रीय पक्षी मोर को प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों, यह बियरडेड बिलबर्ड नाम का पक्षी उत्तरी दक्षिणी अमेरिका में पाया जाता है।